हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज हमारे पास एक फ़ॉल्ट आया है जो कि रेडमी नोट 10 प्रो मैक्स का है। इस फ़ोन में एक के साथ कंबाइंड फ़ॉल्ट है, यानी पहला फ़ॉल्ट इस फ़ोन के अंदर है, कैमरे नहीं काम कर रहे हैं। कोई भी कैमरा नहीं काम कर रहा है, ना ही फ्रंट ना ही बैक। ठीक है, इसके अलावा हमने इसकी टेस्टिंग की, यानी इसके अलावा भी भाई कस्टमर जब देता है वो पूरा फ़ॉल्ट नहीं बताता है कभी भी। यानी अभी कैमरे का बता दिया, इस फ़ोन में कंबाइंड फ़ॉल्ट आता है। इसका ऑडियो सेक्शन भी बंद हो जाता है। देखिए, मैं इसका ओपन करता हूँ। मैं इसको साउंड के अंदर जा रहा हूँ तो यहाँ पे चेक करेंगे आप, किसी तरह का कोई भी साउंड नहीं प्ले हो रहा है, यानी मल्टीपल प्रॉब्लम के साथ है। यानी कस्टमर से जब आप कभी फ़ोन लेते हैं तो उसके साथ कंबाइंड चेक करना चाहिए कि कोई और प्रॉब्लम तो नहीं है। मतलब हम तो काम करेंगे कैमरे के ऊपर, पता चला कि उसमें ऑडियो भी नहीं आ रही है तो अपना काम बढ़ जाएगा। तो आज का हमारा जो कॉन्सेप्ट है, हम इस फ़ोन में मल्टीपल प्रॉब्लम की वजह से पहले सीपीयू पे ही फोकस करेंगे, यानी इस फ़ोन में पहले सीपीयू को ही रिवॉल्व करेंगे, उसके बाद ही आगे कुछ चेक करते हैं। यानी हमें ये भी कंफर्म करना है कि ऐसा तो नहीं है लिक्विड डैमेज हो फ़ोन। लिक्विड डैमेज की कंडीशन में वो सेक्शन बंद हो जाएंगे। ठीक है, लेकिन ये फ़ोन जो है अपना नोट 10 प्रो मैक्स है, तो इसमें गेमिंग फ़ोन भी है, उसके साथ साथ इसमें सीपीयू ड्राइनेस की प्रॉब्लम काफ़ी आती है। तो हम पहले इसका फर्स्ट फॉर सीपीयू रिवॉल्व करते हैं, उसके बाद आगे फाइंड हो सकता है कि हमारा सीपीयू रिवॉल्व करने से ही प्रॉब्लम सारी सोल्व हो जाए, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि सीपीयू रिवॉल्व करने के बावजूद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो उसमें फिर हमें अलग-अलग टेस्टिंग करनी पड़ेगी। ठीक है, तो फिजिकल डैमेज फ़ोन हो उसकी कंडीशन अलग रहती है, लिक्विड डैमेज फ़ोन हो उसकी कंडीशन अलग है, और ड्राइनेस की कंडीशन में तो डेड भी हो जाता है फ़ोन कई बार। लेकिन अभी फ़ोन चल रहा है, काम कर रहा है, और इसमें एक और तरह का फ़ॉल्ट आया, जैसे कोई डायल कर रहे हैं कॉल, तो 112 में डायल कर रहा हूँ, तो जैसे हमने कर किया तो ये कोई भी ऑप्शन मतलब सीधा डायरेक्ट ऑडियो हैंड फ्री मोड पे जाती है। ठीक है, तो इस फ़ोन को आज हम हैंड स्केल मोड पे करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि इसका ब्लैक पेस्टेड सीपीयू जो है उसको कितनी हीट पे, कितने टेम्परेचर पे किस तरह से रिमूव करना चाहिए ताकि हमारे यूएसएस सेफ रहे। ठीक है, हमारा मोटिव रहेगा कि सीपीयू पे ही काम करें। तो सीपीयू पे रिवॉल्व करते हैं, चलिए चलते हैं कैमरे की तरफ। तो केयरफुली हम इसमें से अपने बैटरी रिमूव करते हैं और उसके बाद इसमें कैमरा रिमूव करते हैं। ठीक है, कैमरे निकाल के एक साइड रखते हैं, अपनी सेफ्टी से, कस्टमर की सेफ्टी है।
सीपीयू हमारा रिबूट हो चुका है और सबसे पहले हमें सरफेस पे हल्का सा पेस्ट लगाना है और यहाँ पेस्ट लगा के इसको फैला देना है की मदद से। ये पेस्ट हमेशा फैला देना है, कभी भी यहाँ पे मोटा मोटा पेस्ट नहीं रखना है। अगर आप मोटा पेस्ट रखते हैं और सीपीयू को फिर लगाएंगे फिक्स करेंगे तो वो क्या होगा, पेस्ट के साथ बह जाएगा। ठीक है, तो इसका नोज कट हमने ऑलरेडी ध्यान है हमें, तो नोज कट के अकॉर्डिंग इस सीपीयू को रखते हैं और फिर इसको टेम्परेचर करेंगे। देखिए कट है इसके अंदर, एक कट यहाँ पे है, एक कट यहाँ पे है और इसको यहाँ पे कट है। ठीक है, इसके अंदर अंदर हम इसको रखते हैं, फिक्स करते हैं और फिर इसको हम टेम्परेचर करेंगे। टेम्परेचर रहेगा 350 और जो अपनी आपकी मशीन है उसके अकॉर्डिंग एयर फ्लो आप रख सकते हैं थोड़ा कम। ठीक है, और जो आपका एयर फ्लो है वो यूएफएस से दूसरी साइड रहना चाहिए। तो सीपी रिवॉल्व करने के बाद इसमें बोर्ड में हमने सीपी रिवॉल्व कर दिया है और चेक करते हैं। तो हमारा जो फॉल्ट था वो ऑडियो का था, इनकी आवाज़ नहीं आ रही थी और इसके अलावा कैमरे भी काम नहीं कर रहे। तो साथ में उसके हम इंस्टॉल कर लेंगे अपने कैमरे को भी और कैमरा इंस्टॉल करते हैं साथ में। ये हमने कैमरे को सेव कर दिया था। ठीक है, एक एक करके कैमरे को इंस्टॉल करते हैं। फ्रंट कैमरा, मेन कैमरा, इसके साथ फ्रंट कैमरा और जो स्लैब कैमरे हैं उनको भी साथ साथ ही लगाते हैं क्योंकि स्लैब कैमरे के बिना भी हमारे कैमरे नहीं ऑन होंगे। ठीक है, सभी कैमरे को इंस्टॉल करता हूँ मैं और कैमरा इंस्टॉल करने के बाद हम चेक करते हैं कि क्या हमारा फॉल्ट रिपेयर हो चुका है। चलिए बैटरी स्टार्ट करता हूँ। बैटरी लगाने के बाद फ़ोन को ऑन करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे प्रेस करना पड़ेगा ताकि कनेक्टर हमारा पत्ते के साथ जुड़ जाए। तो हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। चलिए थोड़ा वक्त लेगा ऑन होने में। तो मैं आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। जो हमारा इंस्टीट्यूट है वो शामली में है और हम बेसिक लेवल से लेके एडवांस लेवल तक पूरी ट्रेनिंग देते हैं मोबाइल रिपेयरिंग की। तो अगर आपको मोबाइल रिपेयरिंग की ट्रेनिंग करनी हो स्कीमेटिक डायग्राम के साथ तो हम हमारे इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए फ़ोन अभी हमारा ऑन हो रहा है और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉलो करें। ठीक है, चेक करते हैं क्या हमारा फॉल्ट रिपेयर हो चुका है। तो पहले चेक करते हैं कैमरा। देखिए कैमरा ऑन होता है क्या, वेट करते हैं। कई बार मल्टीपल प्रॉब्लम के सोल्यूशन एक ही होता है। देखिए हमारे फ़ोन का कैमरा ऑन हो गया है और इसके अलावा फ्रंट कैमरा भी चेक करते हैं। देखिए हमारा फ्रंट कैमरा भी वर्क कर रहा है। ठीक है, दोनों कैमरे ठीक हो गए हैं। इसके अलावा सेटिंग में चेक करते हैं कि क्या साउंड की प्रॉब्लम भी ठीक हो गई है। हमारी रिंगटोन भी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है।